ये 3 नंबर है। ये 3 नंबर के पीस जो हैं इसके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों ये सुजुकी बलान आई है, इसके इंजन में कोई मसला है। ये गाड़ी के इंजन से आवाज़ आ रही है, आप लोगों को चेक करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी। वालेकुम सलाम। भाई आसिफ की मसला है इनू? उस्ताद जी ये तीसरे चौथे दिन तक वो मसला कर रही है, बड़ी ना अजीब अजीब दी आवाज़ां कढ़ रही है। अच्छा किमें दियां? बस जिवें एवें ही ला लो, जिवें पीटर ही स्टार्ट हो जांदा। आवाज़ आ रही है इंजन चो? इंजन जो आवाज़ आ रही है एवें ना ट्रैक्टर दी आवाज़ आउंदी। चलो इन्हें स्टार्ट करके चेक इहनू करते उस्ताद जी हैं। चेक करो तसल्ली नाल। आवाज़ आ रही है। हाँ जी है आ रही है। ये जड़ी आवाज़ आ रही है, जड़ी चलती दी भी आंदी है, ਇਹ ਉਸਤਾਦ ਜੀ लोड च खत्म हो जाती है। ਇਹ ਚਲਦੀ ਤੇ ਵੀ ਆਂਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਰੇਸ ਤੋਂ ਪੈਰ ਚੁੱਕ ਲਓ ਫੇਰ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ये तो बैक से चलती जा रही है। हाँ जी सर। ਇਹਦਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਖਰਚਾ ਮਰਚਾ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੈ, ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ? ਇਹਦੀ ਕੇਮ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਹੈਡ ਵਾਲੀ ਮਜ਼ੀਦ ਫਾਲਟ ਫਿਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖੋਲਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਖਰਚਾ ਤੇਰਾ 20000 ਰੁਪਏ ਤੁਹਾਡਾ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਏਗਾ। ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਸਾਜੀ, ਮੁਕੰਮਲ ਹੈਡ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਏਗਾ, ਰਿੰਗ ਸ਼ਿੰਗ ਦੇ ਪੈਣ ਦੀ ਗੱਡੀ ਐਲ ਸਾਰੀ। ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਜੀ, ਖਰਚਾ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਗੱਡੀ ਓਕੇ ਦੀ ਰਿਪੋर्ट ਚਾਹੀਦੀ। ठीक है आसिफ भाई, ठीक हो गया दोस्तों ये मजीद खोल के चेक करवाएंगे इसमें फॉल्ट असल में है क्या। ये मुझे तो केम की आवाज़ लग रही है, हेड वाली केम की। तो केम बात कर रही है, हेड खोल के मजीद तो चेक करेंगे कि इसके अंदर फॉल्ट क्या है असल में। यार ना खोलो चलो यार। दोस्तों ये इंजन इसका खोलना पड़ेगा, मुकम्मल खोल रहे हैं। तो आपने वीडियो मुकम्मल वॉच करनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर लाजमी करनी है। तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, अगर हमने ये मुकम्मल एक ही वीडियो बनाई इसके ऊपर तो ये बहुत लंबी हो जाएगी। ये पार्ट 1 है वीडियो, और जो इसकी इंजन फिटिंग की वीडियो होगी वो पार्ट 2 में लगेगी। तो आप पार्ट 2 में जाके भी देख सकते हैं अगर आपको पसंद आए तो। ये जी सुजुकी बुलान गाड़ी है। इसकी ऊपर से जब हम चेक कर रहे थे तो आवाज़ आ रही थी इसके इंजन से, तो इसका मसला ये निकला। ये क्रैंक से 1 नंबर पिस्टन है, ये 2 नंबर पिस्टन है, ये 3 नंबर है। ये 3 नंबर के पीस जो हैं इसके मेन बिगन सीज हो चुके हैं, ये सीज मार गए हैं। ये देखें ये पीस है, ये इसका सीज हो गया है। ठीक है, तो इसका है भी मेरे ख्याल में 100 नंबर है पहले भी। तो इसकी क्रैंक शाफ्ट जो है वो न्यू डालेंगे। ये चेक कर सकते हैं, ये 100 पे है पहले। तो इसकी क्रैंक शाफ्ट ही न्यू डालेंगे अब, इसका और कोई हल नहीं है।